3 टाइम काढ़ा दूंगी, देखते हैं कल तक क्या होता है। अगर ठीक रहेगा तो स्कूल जाएगा, नहीं तो फिर नहीं भेजूंगी। ओके। अभी कैसा लग रहा है? अच्छा नहीं लग रहा? हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल विच इज शुभ की दुनिया। अभी बज रहे हैं 12। आई होप आप सभी ठीक हैं। तो अभी मेरा दिन स्टार्ट हुआ है क्योंकि बहुत काम था। सुबह स्कूल चला गया, उसके पापा ऑफिस चले गए हैं, मम्मी पापा नीचे हैं। आपको तो पता ही है कि पापा को चोट लगी है, तो पापा पूरी तरह से ठीक नहीं है। अभी पापा को 1 महीना लगेगा अभी ठीक होने के लिए। शुभ को कोल्ड हो गया है, वो परेशान था आज सुबह से ही। कल से एक्चुअली उसको कोल्ड हो रखा है थोड़ा थोड़ा, तो मैं उसको काढ़ा देती हूँ। उसको दवाई मोस्टली मैं देती नहीं हूँ, तो मैंने आज उसको दिया है, कल दिया नहीं था। और काढ़ा दे देती ना तो उसका कोल्ड दब जाता है, इसीलिए। बिल्कुल मूड नहीं था स्कूल जाने का। मैंने उसको ज़बरदस्ती भेजा, क्योंकि उसके पापा ने भी उसको ज़बरदस्ती भेजा, क्योंकि उसका आज टेस्ट है, वीकली टेस्ट है, तो इसीलिए भेजना पड़ा, नहीं तो मैं उसको नहीं भेजती। और मैं आपको एक और चीज़ दिखाने वाली हूँ जो कि DIY है, होम रेमेडी। लास्ट टाइम भी मैंने आपको एक दिखाया था, अभी इस बार का है सन टैनिंग और पिगमेंटेशन रिमूवर होम रेमेडी। तो चलिए बनाते हैं और फिर आपको मैं दिखाती हूँ कैसे बनाते हैं। सो पिगमेंटेशन रिमूवल पैक बनाने के लिए सबसे पहले 1 चम्मच मैंने दही लिया है, और उसमें 1 चम्मच एलोवेरा जेल, और साथ में 1 चम्मच शहद, और हाफ स्पून इसमें हल्दी मिला लेना है। ये टीस्पून है, इसमें मिला के अच्छे से इसको मिक्स करना है। अब इसमें 1 चम्मच नारियल तेल डाल के मिला लेना है। अच्छे से क्रीमी टेक्सचर आते तक के ब्लेंड करना है। तो ये देखिए क्रीमी टेक्सचर आ गया है। अब इसमें 1 स्लाइस नींबू का रस निचोड़ के डालना है, 1 चम्मच ताकि बने नींबू का रस, और इसमें डाल के अच्छे से मिला लेना है। तो चलिए डाल लेते हैं और मिला लेते हैं। देखिए मेरा फेस पूरा साफ लग रहा है, मैंने फेस अभी धोया है। और इस पैक को भी लगा लेंगे एक पाउडर ब्रश से, इसे लगा लेंगे अच्छे से। 2 कोट लगाना है फ्रेंड्स, तो इसे लगा के छोड़ देंगे 10 मिनट के लिए। तो चलिए लगा लेते हैं। मैंने 2 कोट लगा लिया है, अब इसे 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे सूखने के लिए। आप देख सकते हो मेरा पैक सूखने लगा। पूरी तरह से नहीं सूखेगा क्योंकि इसमें ऑयल है। तो 10 मिनट हो चुका, इसे धो लेते हैं। 10 मिनट बाद मैंने इसे धो लिया है। अब अच्छे से पोंछ लेंगे, फिर आपको मैं दिखाती हूँ। देखिए मेरा फेस कितना क्लियर लग रहा है, कितना स्मूथ लग रहा है। देखा आपने किस तरह से ये होम रेमेडी यूज़ करने से फेस कितना क्लियर हो जाता है। इसे हफ्ते में केवल 2 बार कीजिएगा और आपको 1 महीने के अंदर आपको रिजल्ट मिल जाएगा। आप भी इसे घर पे ट्राई कर सकते हो और मुझे ज़रूर बताना कि आपका ये होम रेमेडी किफ़ायतेमंद हुआ कि नहीं और कोई रिज़ल्ट आया कि। एज़ यूजुअल मैं अपने एडिटिंग के लिए बैठ जाऊँगी। बहुत काफ़ी आवाज़ आ रही है बाहर से क्योंकि बगल में घर बन रहा है, तो अपना एडिट करने के लिए मैं बैठ जाऊँगी। उसके बाद मैं शुभ को लेने जाऊँगी। अभी बज रहे हैं 1:20। मैं एडिट करने बैठूँगी, मुझे कम से कम 1-1.5 घंटा लगेगा। उसके बाद मैं शुभ को लेने चली जाऊँगी। शुभ आने के बाद इसकी क्या हालत है मैं मैम को मैसेज कर दिया था कि शुभ को कोल्ड हो रखा है, अगर उसको फीवर आता है तो मुझे ज़रूर इन्फॉर्म कीजिएगा। तो मैम की तरफ से रिप्लाई आया है कि नहीं, उसे वो परफेक्टली ऑलराइट है, मतलब कोल्ड हो रखा है, बस इस वजह से वो थोड़ा सा परेशान है, बाकी उसको फीवर नहीं है। तो मैं उसे ले आऊँगी अब थोड़ी देर बाद। उसके बाद उससे आपको मिलाती हूँ। मैंने आपको बताया था कि शुभ की तबीयत ठीक नहीं है, और अगर शुभ का स्कूल से शुभ के फ़ोन आया तो मैं उसको लेने चली जाऊंगी। तो उसके मैम का फ़ोन आया था 1:30 बजे के करीब, तो मैं उसको लेके आ गई हूँ। अभी बज रहे हैं 3। इस समय छुट्टी होती है, पर मैं शुभ को पहले ही ले आ गई। ये रहा शुभ, ठीक नहीं है, सुबह नहा धो के गया नहीं था, अभी आया है, अभी आके नहाया है, और उसको अभी खिला पिला देती हूँ। ये देखिए मैंने काढ़ा बनाया था उसके लिए, काढ़ा भी पी लिया है। अब उसको खाना वाना खिलाती हूँ, फिर सुलाती हूँ और देखती हूँ थोड़ा रिलीफ लगेगा, क्योंकि उसके सिर में बहुत दर्द हो रहा है, गले में दर्द हो रहा है। दवाई तो मैंने दिया नहीं और ना ही दूँगी। आज 3 टाइम काढ़ा दूँगी, देखते हैं कल तक क्या होता है। अगर ठीक रहेगा तो स्कूल जाएगा, नहीं तो फिर नहीं भेजूँगी। ओके। अभी कैसा लग रहा है? अच्छा नहीं लग रहा? तो चलिए बाद में मिलते हैं। अभी उसको खाना खिला देती हूँ। ये रहा, उसके लिए मैं खाना ले आई,
तो उसको खिला देते हैं, उसके बाद फिर मिलते हैं। ये हो रही है मूसलाधार बारिश। देखिए रायपुर में पहली बार एकदम तड़कती भड़कती कड़कती बारिश, पहली बार गाइस। आज बादल गरज रहे हैं और बारिश देखिए इतने जम के, इतने दिनों बाद मज़ा आ रहा है। अब तो कोजी कोजी सा फील हो रहा है, बढ़िया रज़ाई ओढ़ के सो जाएं और मस्त फिर चाय पकौड़े खाए। गाइस आप भी मज़े लीजिए, मैं भी मज़े लेती हूँ और फिर मिलते हैं ब्रेक के बाद। यहाँ देखिए शुभ के खिलौने बिखरे पड़े हैं और मैंने खिड़की बंद नहीं किया था, बारिश हो रही है बाहर, मैंने बंद नहीं किया था। टीवी थोड़ा म्यूट करो, पूरा गीला गीला हो गया। अरे मेरा कुशन भीग गया, ओहो कुशन भीग गया, मैंने ध्यान ही नहीं दिया। मैंने दिया। अरे तो मुझे लगा कि हवा से पानी अंदर आता है, हवा तो नहीं है ना। इतने जम के बारिश हो रही है कि पानी अंदर आ गया, पता ही नहीं चला। मैं बढ़िया बैठ के उसको खाना खिला रही थी और अपना टीवी देख रही थी। अब इसे सब काम बढ़ा दिया, मुझे पोंछना पड़ेगा। ये देखिए पानी, ये देखिए पानी। तो अब देखते हैं बारिश रुकी है कि नहीं। 1 मिनट, आवाज़ तो उतनी नहीं आ रही है, बंद हो गई। देखते हैं, खिड़की के अंदर से हाथ घुसा के देखते हैं। हो रही है हल्की फुल्की हो रही है, ज़्यादा नहीं। बंद हो गई है एकदम, एकदम धीरे धीरे बूंद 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 बारिश हो रही है। पर मौसम पूरा बना हुआ है। इस बारिश में तो लॉन्ग ड्राइव का अलग ही मज़ा है। देखती हूँ आएंगे शुभ के पापा तो बोलूँगी चले लॉन्ग ड्राइव चलते हैं, बहुत मज़ा आता है। पर लॉन्ग ड्राइव में 2-3 जन रहने से मज़ा नहीं आता है, पूरे गाड़ी भर के अगर सभी जा सके तो और मज़ा है। लास्ट व्लॉग में आपने देखा होगा कि सब लोग, शुभ के बुआ, शुभ की बहनें, सब हम लोग थे और सभी मिलके हम लोग लॉन्ग ड्राइव पे चले गए थे, बड़ा मज़ा आया था। और एक चीज़ आपको दिखाती हूँ, वो जो घर दिख रहा है ये वाला, वहाँ कुछ लोग दिख रहे होंगे। ये देखिए बारिश में भीग रहे हैं सब। देखो राज के छत पे देखो सारे अंकल लोग बारिश में भीग रहे हैं। सारे अंकल, वो देखो राज भी बैठे। राज है क्या? भगवान, अब तो मौसम तो वैसे भी ठंडा है, उतनी तो गर्मी नहीं है, बारिश में भीग रहे हैं, ऊपर से बादल गरज रहे हैं। और देखो सारे अंकल, इंडियंस की स्पेशलिटी मोटे मोटे पेट। देखो वो बादल गरज रहे हैं। वहाँ ना एक्चुअली गाइस नीचे आंगन में मेरा एक सुंदर सा लॉन हुआ करता था, ये यहाँ पे वो जंगल बन गया। वो पूरा लॉन ख़राब हो गया। इतना सुंदर गार्डन था, हम लोग 5 साल पहले यहाँ आए, इतना सुंदर यहाँ पे लॉन था मेरा। जब से हम लोगों ने गाड़ी लिया है तब से मेरा लॉन ख़राब हो गया और मैं ध्यान भी नहीं दे पा रही हूँ मेरे पौधों की तरफ। इसलिए देखिए किस तरीके से एकदम पूरे पौधे, वो लोग खाद पानी मांग रहे हैं, पानी तो नहीं खाद मांग रहे हैं, दाना पानी, और मैं दे नहीं पा रही हूँ। तो ठीक है, और कुछ दिन बाद फिर थोड़ी सी क्योर हो जाऊंगी, उसके बाद फिर मैं इन लोगों का ध्यान रखूंगी अपने बच्चे की तरह। देखिए शुभ उठ गया, आज खेलने तक नहीं गया है और अभी भी लेटा हुआ ही है। अभी बज रहे हैं 7:30, उसको ठीक ही नहीं लग रहा है। मैं इतना उसको बाहर भेजने की कोशिश कर रही हूँ, वो जा ही नहीं रहा है। बारिश तो रुक गई है और अभी जाती हूँ थोड़ा सा हल्दी वाला दूध उसके लिए ले आती हूँ। और क्या खाओगे साथ में? पास्ता, वाइट पास्ता, चलो ठीक, मैं बना के लाती हूँ, ठीक है। हल्दी दूध और ये रहा पास्ता, ये शुभ को मैं दे देती हूँ अभी और बाकी का काम निपटा लेती हूँ। ये चावल रखा हुआ है, इसको धोना है, चावल बिठाना है और बाकी का काम निपटा लेती हूँ। तब तक शुभ खा लेगा, फिर उसको पढ़ने। 7 hours later. सो गाइस आज के वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दो, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन गुड बाय, गुड नाइट।